Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to another video. We are telling you about an interesting pillow which is discovered in Hong Kong. मसाज करने और खराटे रोकने वाला AI तकिया। ये बेसिकली मेल्स के लिए है। हांगकांग सिटी में ये डिस्कवर हुआ है। ऐसे स्मार्ट से तकिए भी डिस्कवर होने लग गए हैं सोने के लिए। ये खराटों को रोकते हैं और इस तरह पोजीशन में हेड को इस पोजीशन में लेकर आते हैं कि सांस लेना आसान हो जाता है। इसके अंदर सेंसर्स लगे हुए हैं। जिस तरह ही इंसान खराटा लेता है तो इसको महसूस हो जाता है और अपने इसके अंदर ईयर बैग्स लगे हुए हैं, वो ओपन करता है और हेड को ऐसे पोजीशन में ले आता है कि वहाँ पे सांस लेना आसान हो जाता है और खराटे रुक जाते हैं। अगर हम इसकी बात करें तो ये अभी बहुत कॉस्टली है, $109 का है और आहिस्ता आहिस्ता ये बहुत जल्दी चीप प्राइस में अवेलेबल हो जाएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस इंटरेस्टिंग वीडियो। अल्लाह हाफ़िज़।